अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज मैं बताऊंगा ज़ेज के बारे में। ज़ेज एक ऐसी ऐप है जिससे आप रिंगटोन्स, वॉलपेपर्स और लाइव वॉलपेपर्स और गेम्स मतलब ये चीज़ें आप बआसानी डाउनलोड कर सकते हैं और मतलब इससे कोई चार्जेस नहीं होंगे वहाँ पे। तो चलते हैं। ये आपको प्ले स्टोर से मिल जाएगी ऐप बआसानी। तो आप प्ले स्टोर पे सर्च कीजिए ज़ेज। ये रहा ज़ेज। मैंने ये डाउनलोड कर रखी है। इसकी इसकी रेटिंग देखें, 4.6 रेटिंग है और 100 मिलियन इसके प्लस डाउनलोड्स हैं और 6 मिलियन रिव्यूज़ हैं इसके। बहुत अच्छी ऐप है ये। तो देखते हैं इसको कैसी ऐप है ये। गेट स्टार्टेड मैंने अभी डाउनलोड की थी ये। इस ऐप को कंटिन्यू। लॉगिन भी आप कर सकते हैं इसके अंदर, फेसबुक से भी हो सकते हैं और गूगल से भी हो सकते हैं। और ये वीडियो वॉलपेपर्स मतलब लाइव वॉलपेपर्स होते हैं। यहाँ से आप ये सिलेक्ट कर सकते हैं कोई भी। और इसको डाउनलोड करने का ये तरीका है, आप मतलब इसके ऊपर जाएंगे। यहाँ पर मैं ये दूसरा लेकर के दिखाता हूँ, टाइम लगेगा। ये इसके पिक्सल इतने बेहतरीन हैं, मतलब ये साइज़ ही उसी में बना हुआ है। बैक वॉलपेपर जो होते हैं। अब ये हमने सेलेक्ट करना है, ये हमारे सामने ये आ गया। अगर हमने डाउनलोड करना है, यहाँ से 3 डॉट्स पे जाएंगे और ये 3 डॉट्स और ये डाउनलोड। और अगर इसको डायरेक्ट आपने सेव करना है और मॉडिफाई या फेवरेट में डालना है तो आप डाल सकते हैं। सेट पे करें और सेट वॉलपेपर पे करते हैं। देखिए वॉलपेपर अपडेटेड, आपको चेक करवा देते हैं। देखिए इतने बेहतरीन इसके पिक्सल्स हैं। तो चलते हैं, बाकी आपको रिंगटोन्स भी दिखाते हैं। ऐसे रिंगटोन्स मतलब जो अभी आजकल ज़्यादा चल रही है, आईफोन की ज़्यादा चल रही हैं। मतलब हर तरह की इसके अंदर मिल सकती हैं आपको। तो यहाँ से इसको भी बआसानी आप डाउनलोड कर सकते हैं। ये इसी पे जाएंगे, आप 3 डॉट्स पे जाएंगे और यहाँ से डाउनलोड कर देंगे। अगर आपने डायरेक्ट सेट करनी है तो आप यहाँ पे चले जाएंगे, या शेयर कर देंगे या फेवरेट में डाल दें। तो नोटिफिकेशंस की भी अब आपको मिल सकती हैं ऐसे। ये हुआवे P8 की और एप्पल पे, मतलब यहाँ इधर से आपको बआसानी कैटेगरीज भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। ऐसे कैटेगरीज अभी ये इसकी कैटेगरीज हैं। वॉलपेपर से भी कैटेगरीज आप चेक कर सकते हैं और इसके अंदर गेम्स भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। गेम्स की डिस्कवर जो आपने करना है वो भी आप कर सकते हैं। अभी डिस्कवर अभी हमने एंग्री बर्ड, कैंडी क्रश, पोकेमोन, ये मतलब ज़्यादा गेम्स हैं इसके अंदर। और ये कैंडी क्रश सागा, टॉप 11 और ये 8 बॉल पूल, मोनोपली। देखिए मतलब यहाँ तक से डायरेक्ट इसको इंस्टॉल आप कर सकते हैं। इसके देखें कितने डाउनलोड्स हैं इसके, मतलब लोग यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं इसको। जो आपने सेव किया होगा वो यहाँ पर आ जाएगा। फिर मैंने अभी कुछ भी नहीं किया क्योंकि मैंने अभी डाउनलोड की थी, ये मैंने पहले किया था, मेरे पास पहले थी ये ऐप, तो मैंने ये चीज़ें लगाई थी। तो इसकी सेटिंग पे आप कर सकते हैं, मगर आप सेटिंग को मत छेड़िएगा। फीडबैक आप दे सकते हैं लॉन्चर्स एंड आइकन्स, मतलब आजकल ये लॉन्चर्स बहुत चल रहे हैं। रीसेट टू डिफ़िकल्ट लॉन्चर्स, यहाँ से आप लॉन्चर्स आईफोन के और मतलब सैमसंग और मतलब हुआवे इसके डालना चाहिए। ये फिर अबाउट ज़ेज के बारे में, टर्म्स ऑफ सर्विसेज, प्राइवेसी पॉलिसी, अबाउट दिस ऐप, DMCA, मतलब ये इसकी सारे फीचर्स हैं। तो
कमेंट करके बताइए वीडियो आपकी कैसी लगी, और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और लाइक ज़रूर कीजिए ताकि मुझे पता चल सके आपको कैसी लग रही है मेरी वीडियोस। ओके, अगली वीडियो में मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।